क्या आप जानते हैं शेर और बाघ का बच्चा कैसा दिखता है, या घोड़ा और जेब्रा का मिलाजुला रूप? चलिए जानते हैं ऐसे 5 हाइब्रिड जानवर जो दिखते हैं। फैक्ट नंबर 1, लाइगर। ये शेर और बाघ का मेल है। इसका शरीर शेर जैसा और धारियां बाघ जैसी होती हैं। ये दुनिया की सबसे बड़ी बिल्ली होती है, वजन 400 किलो तक। फैक्ट नंबर 2, जोर्स। घोड़ा और जेब्रा का मिक्स। इसके शरीर पर जेब्रा की धारियां और ताकत होती है घोड़े जैसी, एकदम यूनिक। फैक्ट नंबर 3, हॉल्फिन। ये है हॉल्फिन, एक डॉल्फिन और किलर व्हेल का बच्चा। दिखने में ये डॉल्फिन जैसा होता है, लेकिन साइज और स्पीड दोनों में सुपरफास्ट